अस्सलामु अलैकुम व्यूवर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मिसेस कुकिंग। सर्दी का मौसम आ चुका है। ठंडी ठंडी हवा, कोहारे के नज़ारे हमें खुश तो करता है, पर साथ ही कई सारे लोग सर्दी, खांसियाँ, गिले की खराश से बीमार पड़ते हैं। ऐसे में हल्दी वाला दूध दवाई बहुत राहत देता है, पर मुंह का जायका बिगड़ने से सब लोग इनकार कर देते हैं। इसलिए आज हम कुछ ऐसे होममेड रेमेडी लाए हैं जो आपके इम्यूनिटी को बढ़ाएगा, और वो है जिंजर कैंडी। तो चलिए शुरू करते हैं। 150 ग्राम अदरक, अदरक को इस तरह मोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। इसे हम मिक्सर जार में डालेंगे। इसमें थोड़ा पानी डाल के इसका बारीक पेस्ट बनाएंगे, कुछ इस तरह। एक मिनट के लिए भून लेंगे ताकि इसके नमी पिन सूखे और उसका कच्चा पिन निकल जाए। जब ये खुशबूदार हो जाए, इसमें 400 ग्राम गुड़ डालेंगे और अच्छे से मिलाएंगे। हेल्दी बनाने के लिए हमने इसमें गुड़ इस्तेमाल किया है। अब चाहो तो चीनी भी डाल सकते हैं। शहद भी इस कैंडी के लिए बेस्ट रहेगा। गुड़ मेल्ट हो रहा है, इसे धीमी आंच पे चिल्लाते रहेंगे। अदरक के स्पाइसी और गर्मी के गिन इन्फेक्शन को कम करता है और इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच काला नमक, आधा चम्मच घी और अच्छे से मिलाएंगे। काला नमक बंद नाक से राहत देता है। हल्दी और काली मिर्च सर्दी खांसी से राहत देता है। ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। चुका है, ये सेट होने के लिए तैयार है। बटर पेपर पर घी लगाएंगे। अब बटर पेपर के ऊपर इस तरह के ड्रॉप्स डालते हुए कैंडी बनाएंगे।
थोड़ी ही देर में ये सेट हो चुका है। इजी टू डू, इजी टू कैरी और इजी टू स्टोर, बहुत ही फायदेमंद रेमेडी भी है। अब इसके ऊपर पीसी हुई चीनी डालेंगे और अच्छे से कोट कर लेंगे। जिंजर कैंडी तैयार है। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ज़बरदस्त जिंजर कैंडी तैयार है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। अल्लाह हाफ़िज़।